Hello students, so we are here with discussing certain problems which we have faced in chapter 6 and that too especially in exercise 6.5 and certain questions of miscellaneous exercise 6. So I am taking question number 13 and 14. So I'll take question number 14. It's of exercise 6.5 and it's on page 233. What does it say? It says find two positive numbers x and y such that x plus y is equals to 60. So it is given that x plus y is equals to 60 and xy cube is maximum. So let us say P hai, which is x, y, cube. Since we have two variables or in ke beech mein relation de rakha hai, so what we will do? We will replace y with 60 minus x. You can also do it with respect to y also. But apne ko x ke respect mein thoda sa asaan padta hai. So we have replaced the value of y. So value of p is x into 60 minus x ka whole cube. What we will do? Differentiation of p with respect to x. U into v lagayenge. First function into differentiation of second. 60 minus x ka minus 1 ho gaya. प्लस 60 माइनस एक्स का होल क्यूब इनटू 1 एक्स का डिफरेंशिएशन हो गया 1 करेक्ट. नाउ व्हाट वी कैन डू इज इंस्टेड ऑफ एक्सपेंडिंग वील एक्चुअली टेक 60 माइनस एक्स का होल स्क्वायर कॉमन. ठीक, सो वी आर लेफ्ट हियर विद माइनस 3x और यहां पर 1 पावर 60 माइनस एक्स की बचेगी. Correct. So it becomes 60 minus x ka whole square into 60 minus 4x. So this is dp by dx. What we have to write for maxima or minima? We have to put dp by dx is equals to 0, which implies 60 minus x ka whole square into 60 minus 4x is equals to 0. So we get x ki value either 60 or 4x is equals to 60. So x ki value aa gayi apne paas 15. So x ki value 60 agar hogi to y ki value ho jayegi 0. And we are being said that positive numbers hain. So this is not possible. Theek hai ji? So x is equals to 15 is the only amicable solution. Now what we will do? D square p upon dx square calculate karna hai. Iska matlab apne ko differentiation karna hai. 60 minus x ke whole square into 60 minus 4x ka. Wapas se u into v lagayenge. So it will be 60 minus x ka whole square into minus 4 plus 60 minus 4x into 2 into 60 minus x into minus 1. Correct. Now what we will do? For x is equals to 15, x ki value 15 dal dete hain. So d square p upon dx square kitna ho gaya ji? Minus 4 into 60 minus 15 ka whole square plus 0. So it is minus 4 into 45 ka square. So whatever is the value, definitely it is negative
इसका मतलब पी इज मैक्सिमम एट एक्स इज इक्वल्स टू 15। ठीक है, पी मैक्सिमम है एक्स इज इक्वल्स टू 15 पे। ठीक है, डन। सो एक्स की वैल्यू तो हो गई 15 एंड वैल्यू ऑफ वाई इज 60 माइनस एक्स विच इज 45। सो एक्स इज इक्वल्स टू 15 एंड वाई इज इक्वल्स टू 45 इज द ओनली आंसर, करेक्ट। सो मैक्सिमा बोला गया था, हम इसको डायरेक्टली मैक्सिमा से हमें डबल डिफरेंशिएशन नेगेटिव आ जाएगा। अपन ने इसमें कुछ नहीं किया, अपन ने सिर्फ एक्स की वैल्यू कैलकुलेट की, डबल डिफरेंशिएशन में जब उस वैल्यू को पुट किया तो वो अपने आप नेगेटिव आ गया, दैट मीन्स मैक्सिमा आ गया। अपने को नहीं करना इसमें कुछ भी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन विच वी आर टेकिंग इन प्रॉब्लम एज एक्सरसाइज 6.5 का ही क्वेश्चन है एंड इट्स क्वेश्चन नंबर 12। ठीक है, ये हमसे क्या कह रहा है, फाइंड द मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू ऑफ एक्स प्लस साइन 2x ऑन 0 टू 2 पाई। सो वाई इज इक्वल्स टू अपन ने मान लिया एक्स प्लस साइन 2x, वेयर एज एक्स बिलोंग्स टू 2x, नहीं ध्यान रखना x belongs to 0 to 2 by. ठीक है, dy by dx कर लेते हैं, 1 plus 2 cos 2x, ठीक बात, for maxima or minima। dy by dx is equals to 0, which implies 1 plus 2 cos 2x is equals to 0, and the value of cos 2x is minus 1 by 2. ये 2x के लिए आ रहा है और अपने पास है एंगल x, cos की वैल्यू 1 by 2 होती है 60 डिग्री पे, और माइनस 60 कब कब आएगा, ये माइनस वैल्यू एक तो आएगा cos 180 माइनस 60 यानी कि 120 डिग्री विच इज 2 पाई बाई 3। ठीक है, और कब आ रहा है, cos 4 पाई बाई 3, ये x के लिए आ रहे हैं और अपने को चाहिए 2x क्योंकि x belongs to 0 to 2 pi, सो अपने को और दो एंगल भी लिखने पड़ेंगे। ठीक है, और कब होती है cos की वैल्यू, अगर हम चेक करें तो यहां से 2x की वैल्यू आ गई अपने पास 2 pi by 3, 4 pi by 3, सो x की पॉसिबल वैल्यूज आ गई pi by 3, 2y by 3, करेक्ट। और कोई वैल्यू होती है, सो अदर वैल्यूज विल बी cos 5y by 3, देन वी हैव cos 7y by 3, cos 8y by 3, cos 10y by 3, तो 4 पाई बाई 3 हो गया, फिर आ गया 5 पाई बाई 3, फिर हो गया 7 पाई बाई 3, 8 पाई बाई 3 एंड 10 पाई बाई 3। ठीक है, जब अपन x की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा 5 पाई बाई 6, सारी वो वैल्यूज लेनी है जो 2 पाई से कम हो, 7 पाई बाई 6, 8 पाई बाई 6 एंड 10 पाई बाई 6। What we have to do now, we have to put all these values. So x की ये possible ये values तो वो जो अपने को solve करने में मिली, इसके अलावा अपने पास 0 भी है और 2 pi भी है. So this 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, all 8 values have to be put in the function. fx में जैसे f pi by 3 निकाल लो,
which will be pi by 3 plus sine 2 pi by 3. ऐसे सारी वैल्यूज कैलकुलेट करने हैं, ठीक है। एफ जीरो कैलकुलेट करें तो 0 प्लस साइन 0 विच इज 0, ये कंफर्म मिनिमम आएगा। और अगर एफ 2 पाई कैलकुलेट करेंगे आप इसके अलावा, सो ये आएगा 2 पाई प्लस साइन 4 पाई एंड योर आंसर विल बी 2 पाई एंड दिस विल बी द मैक्सिमम वैल्यू अपार्ट फ्रॉम ऑल दीज वैल्यूज। जैसे 2 पाई बाई 3 भी पुट करना है आपको, 5 पाई बाई 6 भी पुट करना है, 7 पाई बाई 6 भी पुट करना है, ये सारी वैल्यूज आपको पुट करके देखनी है। नाउ लेट अस टेक मिसलेनियस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 5। वी हैव टू फाइंड द नॉर्मल एट एनी पॉइंट थीटा गिवन बाय एक्स इज इक्वल्स टू ए कॉस थीटा प्लस ए थीटा साइन थीटा, करेक्ट। और वाई की वैल्यू दे रखी है अपने को ए साइन थीटा माइनस ए थीटा कॉस थीटा इज एट अ कॉन्स्टेंट डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन। सो नॉर्मल के लिए पहले क्या करेंगे, डी एक्स बाई डी थीटा कैलकुलेट कर लेते हैं। ए कॉस थीटा का डिफरेंशिएशन माइनस ए साइन थीटा, ए थीटा साइन थीटा का यू इंटू वी लगा देते हैं, थीटा इंटू कॉस थीटा प्लस साइन थीटा एंड योर आंसर इज ए थीटा कॉस थीटा, करेक्ट। सिमिलरली जब हम डी वाई बाई डी एक्स डी थीटा कैलकुलेट करेंगे, सो इट इज ए कॉस थीटा माइनस ए, यू इंटू वी लगाया तो थीटा इंटू माइनस साइन थीटा, थीटा इंटू माइनस साइन थीटा, करेक्ट, प्लस कॉस थीटा इंटू वन एंड योर आंसर इज हियर ए थीटा साइन थीटा, करेक्ट। डी वाई बाई डी एक्स विल बी डी वाई बाई डी थीटा अपॉन डी एक्स बाई डी थीटा विच इज ए थीटा साइन थीटा अपॉन ए थीटा कॉस थीटा एंड इट इज टेन थीटा और यू कैन से साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा। सो इक्वेशन ऑफ द नॉर्मल विल बी y माइनस y1 विच इज a साइन थीटा माइनस a थीटा कॉस थीटा इज इक्वल्स टू माइनस वन अपॉन डी वाई बाई डी एक्स माइनस वन अपॉन टेन थीटा इंटू एक्स माइनस एक्स वन इज a कॉस थीटा प्लस a थीटा साइन थीटा, करेक्ट। टेन थीटा को अपन साइन अपॉन कॉस लिख लेते हैं तो यहाँ कॉस आ जाएगा, यहाँ साइन आ जाएगा, तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो इट इज साइन थीटा इंटू वाई माइनस साइन थीटा इंटू ए साइन थीटा माइनस ए थीटा कॉस थीटा, ए थीटा कॉस थीटा इज इक्वल टू यहाँ भी होगा माइनस कॉस थीटा इंटू एक्स प्लस ऊपर है कॉस थीटा तो जाएगा ए कॉस स्क्वायर थीटा माइनस ए थीटा साइन थीटा कॉस थीटा। सो आपको ये इक्वेशन कुछ ऐसे मिल जाएगी ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इज इक्वल्स टू जीरो। और डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन अगर अपने को पता करना है, डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन, अपन ने 11th में ऐसा पढ़ा था कि ये डिस्टेंस डी ए एक्स वन प्लस बी वाई वन प्लस सी अपॉन रूट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर के बराबर होता है। एंड व्हेन यू विल पुट द वैल्यूज ऑफ ए बी सी ओवर हियर इन दिस पर्टिकुलर इक्वेशन यू विल गेट अ कॉन्स्टेंट। सो ट्राई सॉल्विंग दिस क्वेश्चन, इफ यू आर स्टिल नॉट एबल टू सॉल्व इट लेट मी नो, I'll solve it again. So kindly do these questions, ask your problems, have a good day.